अरे ओ सांबा, कोई मेरी छींकें गिन रहा है कि नहीं? सरकार पूरी दुनिया गिन रही है। बहुत ना इंसाफी है रे, जो बिना छींके मेरे गिने ही चले गए। सलाम, नमस्ते, वड़क्कम, सत श्री अकाल। वेलकम बैक टू माय चैनल हैप्पी लाइफ हैप्पी लाइफ। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, वीकेंड है और हैप्पी वीकेंड टू यू ऑल। और मैं लेकर आई हूँ एक एंटरटेनमेंट से भरा वीडियो जो बच्चों के साथ बिल्कुल ना देखें, ये सिर्फ आप सबके लिए है। तो अगर आपको ये सब नहीं सूट होता तो बिल्कुल ट्राई मत कीजिए। तो बस देखिए, एंजॉय कीजिए, पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहिए। अगर आप न्यू है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर लीजिए। और जो मेरे पुराने फ्रेंड्स हैं, लाइक शेयर तो बनता है यार, तो बिल्कुल लाइक कीजिए। आप कभी कभी लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज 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 लाइक माय वीडियो। आज का वीडियो है फ्रेंड्स बिल्कुल एंटरटेनमेंट से भरपूर, तो चलते हैं आगे। फ्रेंड्स, ऑलरेडी मैंने किए हैं थ्री चैलेंजेस, स्नीजिंग चैलेंजेस। तो मुझे और एक रिक्वेस्ट आया है बहुत दिनों से, मतलब 3-4 बार ऐसी रिक्वेस्ट आ चुकी हैं कि मुझे फिर से स्नीजिंग चैलेंज करना है और इसमें एक होगा छोटा सा ट्विस्ट। तो चलिए बात करते हैं उस ट्विस्ट की। तो मैं करूंगी आज स्नीजिंग चैलेंज, और स्नीजिंग चैलेंज में मैं सारी की सारी चीजें यूज करूंगी। ये है पेपर पाउडर, जिसमें मुझे ज्यादा से ज्यादा छींके आए। और अगर कामयाब ना हुआ पेपर पाउडर तो मैं करूंगी यूज रेड चिली। बस मुझे करना है स्नीजिंग चैलेंज, चाहे वो जैसे भी आए। और लेकिन इसमें एक छोटू सा ट्विस्ट जो है ना, वो कमाल का है। तो आज मैं कर रही हूँ स्नीजिंग चैलेंज। तो स्टार्ट करते हैं, ज्यादा आपका सर नहीं खाती हूँ, स्टार्ट करते हैं चैलेंज। और ये लीजिए। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा चैलेंज है कि मैं करूंगी स्नीज, और जब नोजी आएगी तो मुझे कोई भी हैंकी यूज नहीं करनी है। तो यही होगा मेरा चैलेंज आज का। तो देखते हैं कैसे मैं कर पाऊंगी या नहीं, मुझे छींके आएंगी या नहीं। तो आप बिल्कुल मेरी छींके काउंट कीजिए, वरना बहुत नाइंसाफी होगी। अरे ओ सांबा, कोई मेरी छींकें गिन रहा है कि नहीं? सरकार पूरी दुनिया गिन रही है। बहुत ना इंसाफी है रे, जो बिना छींके मेरे गिने ही चले गए। फ्रेंड्स, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो मेरे पास है ये कर्चीफ, लेकिन मैं इससे अपनी नोजी बिल्कुल क्लीन नहीं करूंगी। ये कर्चीफ नहीं है, एक्चुअली एक वाइट क्लॉथ है। तो इसको मैंने अपनी छींक लाने के लिए यूज किया है। तो ये है मेरे पास पेपर पाउडर। वो बहुत तीखा है ये तो मैं इसको इसमें कर रही हूँ डिप। ये देखिए, अब आएगी मुझे छींक। कैसी रही छींक? के बाद देखो, मुझे कुछ यूज नहीं करना है। तो रेडी रहिए छींक गिनने के लिए, और मुझे जरूर जरूर बताना कि मैं जीती या हारी। तो लेट्स गो। जजेस देखिए, बीच में बिल्कुल नहीं जाते हैं। छींक नहीं आ रही, खांसी आ रही है। आंखें भर आई फ्रेंड्स, छींक नहीं आ रही। इतना मुश्किल होता है ना छींकना। नॉर्मली तो आते हैं, ऐसे नहीं आते। आंसू आ गए फ्रेंड्स आंखों में। छींक नहीं आ रही, आज क्या हो गया इसको?
आप देख सकते हैं मेरी आंखें भर आई, अभी तक छींक नहीं आ रही। ओह, नाक बह गई, क्या करूं? ये आंसू देखे आपने मेरे? आंसू नोजी किस तरह से आ रही है। अब मुझे ज्यादा नोजी आएगी तभी तो मैं जाऊंगी वॉश बेसिन के पास छींकने। दो आ गई। देखो फ्रेंड्स, नोजी आंसू सब आ रहे हैं। ये नोजी आ नहीं रही थी, मैं बेसन के पास जाऊं, थोड़ा और ट्राई करते हैं। ओ नोजी ज्यादा हो गई। चलिए चलते हैं, आपको मिलती हूँ मैजिक से वॉश बेसिन के पास। तो बहुत ज़्यादा हो गया, और मिलते हैं कल। आप मुझे ज़रूर बताना कि मैं हारी या जीती। तो मिलते हैं कल के एक प्यारे से व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, हैव अ ग्रेट डे।